फेविक्विक से किस तरीके से प्लास्टिक वेल्डिंग किया जाता है आप लोगों को बताऊंगा। किस तरीके से कपड़ा लेना है, फेविक्विक लेनी है और टूटा हुआ सामान लेना है जिसमें भी चिपकाना चाहते हैं। सबसे पहले हल्के से आप लोगों को थोड़ा फेविक्विक लगाना है और कपड़े को फोल्ड कर करके उस जगह पर लगाना है और लेनी है वो पन्नी। देखिए वो पन्नी बहुत काम की होती है, फेंकनी नहीं है। फेविक्विक डाल करके अच्छे से उसके बाद इस पन्नी से आप लोगों को अच्छे से प्रेस कर करके दबाना है। देखिए धुआं निकलने लगा है, रिएक्शन हो रहा है और ये पन्नी ही काम करेगी, प्लास्टिक वेल्डिंग पूरी तरीके से कर देगी। मैं आप लोगों को इसको हटा के दिखाऊंगा किस तरीके से अंदर से प्लास्टिक वेल्डिंग होकर के निकलेगा। देखिए पूरी तरीके से प्लास्टिक वेल्डिंग हो चुका है। तो आप लोगों को कैसी ट्रिक लगी है मेरी।